नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नए वीडियो पर। तो आज आपके लिए हम लाए हैं टाटा हाइवा पर स्टिकर मॉडिफिकेशन का काम। तो हमने सारा काम करने के बाद स्टिकर मॉडिफिकेशन का ये वीडियो बनाया है, जो आपको अधिक से अधिक जानकारी देने के मकसद से हमने इसे बनाया है। जैसे आप भी अपने ट्रक पर इस तरीके का डिज़ाइन बनवा सके, इसी उद्देश्य से हमने ये वीडियो आपके लिए बनाया है। तो दोस्तों, चैनल का नाम है गोल्डी रेडियम आर्ट, और रेडियम मॉडिफिकेशन के ऐसे नए नए वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको नया नया वीडियो मिलते रहे। और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन हमारे वीडियो की मिल जाए। और इस तरीके के वीडियो देखते रहिए, जिससे आपको नई नई जानकारियाँ मिलती रहे। तो मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो पर, तब तक के लिए नमस्कार।